हेलो एवरीवन, वेलकम टू मैथ मैजेस्टिक क्लासेस। टुडे वी आर गोइंग टू स्टार्ट द टॉपिक ऑर्डिनरी डिफरेंशियल इक्वेशंस एंड वी विल स्टार्ट विद द टॉपिक एग्जैक्ट डिफरेंशियल इक्वेशंस। सो लेट्स स्टार्ट द टॉपिक। फर्स्ट वी विल कीप जस्ट अ रिकैप ऑफ व्हाट डिफरेंशियल इक्वेशन इज। सो सबसे पहले शुरू करेंगे डिफरेंशियल इक्वेशन की डेफिनेशन से एंड देन we will find what is exact differential equation. So differential equation देखे क्या होती है, an equation involving independent variable, dependent variable and the derivative of dependent variable with respect to independent variable, that is called a differential equation. That means if हमारे पास अगर कोई equation है y is equal to f of x, then अगर कोई equation जिसके अंदर y हो, x हो एंड डेरिवेटिव हो y का विद रिस्पेक्ट टू x, हेयर दिस इज इंडिपेंडेंट वेरिएबल, x इज इंडिपेंडेंट वेरिएबल एंड y इज डिपेंडेंट वेरिएबल इन दिस इक्वेशन। एंड इफ वी गेट एन एक्सप्रेशन ऑफ काइंड दिस, वेयर देयर इज वन इंडिपेंडेंट वेरिएबल, डिपेंडेंट वेरिएबल y एंड डेरिवेटिव ऑफ dependent variable with respect to independent variable, that means derivative of y with respect to x, double derivative of y with respect to x up to nth derivative of y with respect to x, this kind of equation is called a differential equation. For example, the equation of this type dy by dx is equal to x, this is a differential equation because here derivative of dependent variable y dy by dx is equal to x, here x and dy by dx are used, so this is a differential equation. One more example of differential equation is, suppose we have an equation of this kind, this is also a differential equation because here x, y and all the derivative, three derivatives of y with respect to x are involved, so this is a differential equation of order 3. Differential equation may be of two types. As we all know, there are two types of differential equation. One is ordinary differential equation and the second one is partial differential equation. So then there are two types of differential equation, one is ordinary differential equation and the other is partial differential equation. Ordinary differential equation hum kahenge jisme aapke paas sirf y इज अ फंक्शन ऑफ एक्स टाइप की जो इक्वेशन होंगी, जिसमें आपके पास ऑर्डिनरी डिफरेंशियल इक्वेशन होगी, सपोज डी वाई बाय डी एक्स इज इक्वल टू एक्स, दिस इज एन ऑर्डिनरी डिफरेंशियल इक्वेशन बिकॉज हेयर देर इज ओनली डेरिवेटिव ऑफ वाई विद रिस्पेक्ट टू एक्स ओनली, सो दिस इज ऑर्डिनरी डिफरेंशियल इक्वेशन इन विच ओनली वन ओनली वन इंडिपेंडेंट वेरिएबल एंड डेरिवेटिव ऑफ डिपेंडेंट विद रिस्पेक्ट टू इंडिपेंडेंट वेरिएबल। एंड पार्शियल डिफरेंशियल इक्वेशन इज द इक्वेशन जिसमें मोर देन वन इंडिपेंडेंट वेरिएबल हो हमारे पास और डेरिवेटिव हो डिपेंडेंट का विद रिस्पेक्ट टू इंडिपेंडेंट वेरिएबल। सपोज जेड इज अ फंक्शन ऑफ एक्स एंड वाई, हेयर एक्स एंड वाई बोथ आर इंडिपेंडेंट वेरिएबल एंड जेड इज डिपेंडेंट ऑन एक्स एंड वाई। सो अगर किसी इक्वेशन में आपके पास डेरिवेटिव हो डिपेंडेंट का विद रिस्पेक्ट टू मोर देन वन वेरिएबल, कर्ल जेड बाय कर्ल एक्स प्लस कर्ल जेड बाय कर्ल वाई इक्वल टू जीरो, इफ वी हैव इक्वेशन ऑफ दिस काइंड, दिस इज कॉल्ड पार्शियल डिफरेंशियल इक्वेशन एंड दिस इज एग्जाम्पल ऑफ ऑर्डिनरी डिफरेंशियल इक्वेशन। नाउ द ऑर्डर एंड डिग्री ऑफ डिफरेंशियल इक्वेशन। ऑर्डर ऑफ द डिफरेंशियल इक्वेशन इज द order of highest differential coefficient which occurs in a differential equation of this type. Here highest order differential is d3y by dx cube. So this is the highest order differential coefficient here. So order of this differential equation is 3.
So order of the differential equation is the order of highest differential coefficient which occurs in a differential equation, and degree of the differential equation is the power of the highest differential coefficient which occurs in a differential equation. But the condition is ki differential equation should be free from all the radicals and fractions. Suppose we have differential equation of this kind. Here highest order differential coefficient is d cube y by dx cube here. So order of the differential equation is 3 here. So what is the degree of the differential equation here is, because here power is in fraction 4/3. So first we have to remove the fraction of the power. We have to cube both side. So now we can see the degree of the highest differential coefficient is 4 here. So degree of this kind of differential equation is 4. So degree of the differential equation is the power of the highest differential coefficient in a equation. So here degree is 4 and order is 3. So these are the examples of degree and order of the differential equation. Now what is the solution of differential equation? Solution of differential equation is the relationship between y and x, that means dependent and independent variable, relationship between both of these variable which satisfy the differential equation is called the solution of differential equation. So there are three kinds of solution. General solution, there are three types of solution of a differential equation. General solution, second one is particular solution, and third one is singular solution. So general solution is the solution in which number of arbitrary constants is equal to the order of the differential equation. जिस सॉल्यूशन में डिफरेंट उतने ही आर्बिट्रेरी कॉन्स्टेंट्स हों इंडिपेंडेंट जितने की ऑर्डर है उस इक्वेशन का, तो वो होता है आपका जनरल सॉल्यूशन. इसको कंप्लीट प्रिमिटिव या कंप्लीट इंटीग्रल भी बोलते हैं. सेकंड वन इज पर्टिकुलर सॉल्यूशन. जब आप जनरल सॉल्यूशन में कोई पर्टिकुलर वैल्यूज पुट करते हैं तो वो जो सॉल्यूशन आएगा वो पर्टिकुलर सॉल्यूशन होगा. एंड सिंगुलर सॉल्यूशन इज ऐसे कुछ सॉल्यूशंस ऐसे भी होते हैं जो जनरल सॉल्यूशन में पर्टिकुलर वैल्यूज पुट करने पर नहीं आते. उसके अलावा भी जो सॉल्यूशन होते हैं एंड जिसमें कोई भी आर्बिट्रेरी कांस्टेंट नहीं होता, दैट आर कॉल्ड सिंगुलर सॉल्यूशन. सो बेसिकली थ्री टाइप ऑफ सॉल्यूशन ऑफ अ डिफरेंशियल इक्वेशन एग्जिस्ट: जनरल सॉल्यूशन, पर्टिकुलर सॉल्यूशन एंड सिंगुलर सॉल्यूशन. नाउ वी कम टू द पॉइंट विच इज आवर मेन टॉपिक, ऑर्डिनरी एग्जैक्ट डिफरेंशियल इक्वेशन. So let's start with the definition of exact differential equation. तो exact differential equation देखिए क्या होती है. कोई भी differential equation exact होगी if it is obtained from its general solution directly by differentiation without any subsequent multiplication or elimination etc. कोई भी डिफरेंशियल इक्वेशन एग्जैक्ट होती है अगर वो अपने जनरल सॉल्यूशन से डायरेक्टली आप उसको जस्ट बाय डिफरेंशिएटिंग आप ऑब्टेन कर सकते हैं. तो ऐसी इक्वेशन एग्जैक्ट डिफरेंशियल इक्वेशन होती है. फॉर एग्जांपल dy बाय dx इज इक्वल टू x, दिस इज़ द डिफरेंशियल इक्वेशन. इसका सॉल्यूशन फाइंड आउट करते हैं. डिफरेंशियल इक्वेशन का बोथ साइड वी विल इंटीग्रेट हेयर. देन y इज इक्वल टू x square by 2 plus c, this is the general solution of this differential equation. So अगर हम इस solution को derivative करते इसका differentiation करते हैं तो देखिए हमारे पास क्या आएगा, dy by dx. इसका differentiation करेंगे तो x आएगा और इसका 0. that इसका मतलब हमें फिर से वही equation, differential equation मिल गई. general solution को derivative करने पर अगर हमारे पास वही डिफरेंशियल इक्वेशन आ जाती है, दैट मीन्स दिस इज कॉल्ड एग्जैक्ट डिफरेंशियल इक्वेशन.
इसमें हमने कोई एलिमिनेशन नहीं किया, कोई मल्टीप्लिकेशन किसी भी टर्म से, किसी कोई कुछ भी नहीं किया है, जस्ट इसका जो सॉल्यूशन था उसको डेरिवेटिव किया तो फिर से हमें वही इक्वेशन मिल गई. दैट मीन्स दिस इज एन एग्जैक्ट डिफरेंशियल इक्वेशन. नाउ इसकी एक और डेफिनेशन भी हम यूज़ करते हैं एग्जैक्ट डिफरेंशियल इक्वेशन की. द डिफरेंशियल इक्वेशन एम डी एक्स प्लस एन डी वाई, एम एंड एन आर फंक्शंस ऑफ एक्स एंड वाई हेयर. दिस काइंड ऑफ डिफरेंशियल इक्वेशन दिस इज सेट टू बी एग्जैक्ट इफ एम डी एक्स प्लस एन डी वाई इज इक्वल टू डी यू, वेयर यू इज ए फंक्शन ऑफ एक्स एंड वाई. यू इज़ ए फंक्शन ऑफ एक्स एंड वाई. अगर यू का डेरिवेटिव करने पर हमें यही डिफरेंशियल इक्वेशन मिलती है, डैट मीन्स दिस इज एग्जैक्ट डिफरेंशियल इक्वेशन. सो हम दो तरह से एग्जैक्ट डिफरेंशियल इक्वेशन को समझ सकते हैं. अगर यू कोई फंक्शन है एक्स एंड वाई का और यू के डायरेक्ट डेरिवेटिव करने पर हमें यही डिफरेंशियल इक्वेशन मिल जाती है, सो दिस इज कॉल्ड एग्जैक्ट डिफरेंशियल इक्वेशन. नाउ what are the necessary and sufficient conditions for an equation to be exact? We will find out the necessary and sufficient condition. जिसके लिए कोई भी equation आपकी exact कब बनती है ये पता चले. So suppose एम डी एक्स प्लस एन डी वाई इक्वल टू ज़ीरो, दिस इज एन डिफरेंशियल इक्वेशन. अब हम इसकी फाइंड आउट करेंगे कि ये एग्जैक्ट डिफरेंशियल इक्वेशन कब बनेगी. सो वी विल स्टार्ट विद नेसेसरी कंडीशन. इसमें हम लेकर चलेंगे कि एम डी एक्स प्लस एन डी वाई इक्वल टू ज़ीरो, दिस इज एग्जैक्ट डिफरेंशियल इक्वेशन. और हम कंडीशन फाइंड आउट करेंगे कि एग्जैक्ट डिफरेंशियल इक्वेशन कब होगी. सो अगर ये एग्जैक्ट डिफरेंशियल इक्वेशन है, इसका मतलब अकॉर्डिंग टू द डेफिनेशन कि कोई u एक फंक्शन है x एंड y का, उसका डायरेक्ट डेरिवेटिव करने पर हमें ये इक्वेशन मिलती है. डैट मीन्स एम डी एक्स प्लस एन डी वाई इज इक्वल टू डी यू. ये हम लेकर चलेंगे क्योंकि हम एग्जैक्ट डिफरेंशियल इक्वेशन लेकर चल रहे हैं. अब u क्योंकि हमने फंक्शन लिया है x एंड y का, सो पार्शल अगर हम इसका डेरिवेटिव करेंगे तो पार्शल होगा क्योंकि दो वेरिएबल यूज़ है. तो डी यू किसके इक्वल होगा, देखिए यहाँ पर हमारा कर्ल यू बाय कर्ल एक्स डी एक्स प्लस कर्ल यू बाय कर्ल वाई डी वाई. हेयर डी यू इज इक्वल टू कर्ल यू बाय कर्ल एक्स डी एक्स प्लस कर्ल यू बाय कर्ल वाई डी वाई. बिकॉज यू जो है वो एक्स एंड वाई दो वेरिएबल का फंक्शन है, तो हम इसका पार्शल डेरिवेटिव करेंगे. अब इन दोनों इक्वेशंस को अगर हम डी यू की वैल्यू यहाँ से ये है और यहाँ से ये, दैट मीन्स दोनों डी यू के इक्वल हैं, तो दोनों को कंपेयर करते हैं. यहाँ से देखिए डी एक्स का कोफिशियंट यहाँ एम है और यहाँ पर है कर्ल यू बाय कर्ल एक्स. यहाँ डी वाई का कोफिशियंट एन है और यहाँ पर कर्ल यू बाय कर्ल वाई. सो दोनों के कोफिशियंट्स को अगर हम यहाँ कंपेयर करते हैं तो एम की वैल्यू आएगी हमारे पास कर्ल यू बाय कर्ल एक्स, एंड n की वैल्यू आएगी कर्ल u बाय कर्ल y. अब m का अगर हम विद रिस्पेक्ट टू y डेरिवेटिव करते हैं तो क्या होगा, देखिए कर्ल m बाय कर्ल y, इसका विद रिस्पेक्ट टू y डेरिवेटिव करना है तो कर्ल स्क्वेयर u कर्ल y कर्ल x आएगा हमारे पास. सिमिलरली अगर हम इस n का डेरिवेटिव करते हैं विद रिस्पेक्ट टू x, तो यहाँ पर ऑलरेडी y के विद रिस्पेक्ट में था तो डबल डेरिवेटिव हो जाएगा कर्ल x कर्ल y. अब क्योंकि हमने ये डिफरेंशियल पार्शियल के अंदर पढ़ा है कि ये दोनों हमेशा इक्वल होती हैं, आप डेरिवेटिव आगे पीछे करें तो भी वैल्यू हमेशा इक्वल ही आएगी. सो ये दोनों क्योंकि इक्वल है, डैट मीन्स कर्ल एम बाय कर्ल वाई इज इक्वल टू कर्ल एन बाय कर्ल एक्स. सो अगर हमने कोई इक्वेशन एग्जैक्ट डिफरेंशियल इक्वेशन ली थी तो हमारे पास उसकी नेसेसरी कंडीशन ये आ गई है कि कोई भी इक्वेशन डिफरेंशियल इक्वेशन एग्जैक्ट होगी अगर वो इस कंडीशन को सेटिस्फाई करे, कर्ल एम बाय कर्ल वाई इज इक्वल टू कर्ल एन बाय कर्ल एक्स. नाउ वी विल डू द सफिशिएंट कंडीशन. सफिशिएंट कंडीशन में देखिए हमें क्या गिवन होता है. ये वाली कंडीशन हमें गिवन होगी कि कर्ल एम बाय कर्ल वाई इज इक्वल टू कर्ल एन बाय कर्ल एक्स, एंड हमें प्रूव करना होगा कि
डिफरेंशियल इक्वेशन जो है एम डी एक्स प्लस एन डी वाई इक्वल टू ज़ीरो, ये हमें प्रूव, ये हमें अब गिवन होगा एंड ये हमें प्रूव करना होगा कि दिस डिफरेंशियल, दिस इज़ एग्जैक्ट डिफरेंशियल इक्वेशन, ये अब हम प्रूव करेंगे। तो इसको प्रूव करने के लिए देखिए हमें क्या करना होगा, हम u एक फंक्शन लेकर चलते हैं, इंटीग्रेशन ऑफ एम डी एक्स इज इक्वल टू u। हेयर इंटीग्रेशन जो है ये हम y को एज ए कॉन्स्टेंट ट्रीट करेंगे यहाँ पर, तो u हम एक फंक्शन लेकर चलते हैं इंटीग्रेशन ऑफ एम डी एक्स, इसका डेरिवेटिव करते हैं हम इस फंक्शन का विद रिस्पेक्ट टू x। तो कर्ल बाय पार्शियल डेरिवेटिव होगा क्योंकि यू जो है डेट इज़ अ फंक्शन ऑफ एक्स एंड वाई बोथ, हेयर वाई इज़ कॉन्स्टेंट, सो कर्ल बाय कर्ल एक्स पार्शियल डेरिवेटिव करते हैं बोथ साइड विद रिस्पेक्ट टू एक्स, इंटीग्रेशन ऑफ एम डी एक्स राइट साइड पे कर्ल यू बाय कर्ल एक्स। अब इसका अगर इंटीग्रेशन और डेरिवेटिव बोथ कैंसिल, सो एम इज इक्वल टू कर्ल यू बाय कर्ल एक्स, यहाँ से हमारे पास एम की वैल्यू आ गई। नाउ अब हम इसी का m का डेरिवेटिव विद रिस्पेक्ट टू y कर देते हैं बोथ साइड, क्योंकि हमें कंडीशन गिवन है कर्ल m बाय कर्ल y इज इक्वल टू कर्ल n बाय कर्ल x, तो हम इस m का डेरिवेटिव विद रिस्पेक्ट टू y करेंगे। तो यहाँ ऑलरेडी एक डेरिवेटिव कर्ल बाय कर्ल x ऑलरेडी है, तो कर्ल बाय कर्ल y के विद रिस्पेक्ट में फिर से इसका डेरिवेटिव करेंगे, तो कर्ल स्क्वेयर u बाय कर्ल y कर्ल x। नाउ हमें कंडीशन गिवन है कि कर्ल एम बाय कर्ल वाई इज इक्वल टू कर्ल एन बाय कर्ल एक्स, डैट मीन्स कर्ल एन बाय कर्ल एक्स की वैल्यू कर्ल एम बाय कर्ल वाई के इक्वल है, तो इसकी वैल्यू भी हमारी यही आएगी। एंड पार्शियल के अंदर हमने पढ़ा है कि डेरिवेटिव जो है वो आप ये डेरिवेटिव कर्ल स्क्वेयर यू बाय कर्ल वाई कर्ल एक्स किसके इक्वल होगा, कर्ल स्क्वेयर यू बाय कर्ल एक्स कर्ल वाई के ही इक्वल होगा, तो कर्ल एन बाय कर्ल एक्स की वैल्यू हमारे पास ये आ गई है। अब देखिए कर्ल एन बाय कर्ल एक्स हमारे पास ये यहाँ से वैल्यू आ गई है कर्ल स्क्वेयर यू बाय कर्ल एक्स इंटू कर्ल वाई। अब हम इसका बोथ साइड इंटीग्रेशन कर देते हैं वाई को एज अ कॉन्स्टेंट ट्रीट करके विद रिस्पेक्ट टू एक्स, बोथ साइड हम इंटीग्रेट कर दें इसको एंड वाई को एज अ कॉन्स्टेंट समझें क्योंकि विद रिस्पेक्ट टू एक्स इंटीग्रेशन कर रहे हैं। सो लेफ्ट में अगर हम विद रिस्पेक्ट टू एक्स इंटीग्रेशन करेंगे तो एन बचेगा, और यहाँ पर अगर विद रिस्पेक्ट टू एक्स इंटीग्रेशन कर रहे हैं तो कर्ल यू बाय कर्ल एक्स कैंसिल हो जाएगा, सिर्फ कर्ल यू बाय कर्ल वाई बचेगा। अब साथ में जब भी हम इंटीग्रेशन करते हैं तो कुछ कॉन्स्टेंट आता है, अब यहाँ पर दो वेरिएबल हैं तो दूसरा वेरिएबल हम विद रिस्पेक्ट टू एक्स तो हम इंटीग्रेट कर ही रहे हैं तो वाई एज ए कॉन्स्टेंट ले रहे हैं, तो कॉन्स्टेंट जो आएगा वो एफ ऑफ वाई लेंगे बिकॉज वाई एज ए कॉन्स्टेंट है यहाँ पर, तो कॉन्स्टेंट सी की जगह हम एफ ऑफ वाई सम फंक्शन ऑफ वाई यूज़ करेंगे बिकॉज वाई इज कॉन्स्टेंट हेयर, तो एफ ऑफ वाई इज ए फंक्शन ऑफ वाई ओनली। तो एन की वैल्यू यहाँ पर हमारे पास ये आ गई, एम हमने यहाँ पर ये निकाला था, एन हमारे पास ये आ गया, तो हम इस इक्वेशन में एम डी एक्स प्लस एन डी वाई इस इक्वेशन में एम और एन दोनों की ये वैल्यू सब्स्टिट्यूट करके देखते हैं। तो देखिए हमारे पास क्या बन जाएगा, एम डी एक्स प्लस एन डी वाई इसकी वैल्यू क्या आएगी, यहाँ पर एम और एन दोनों की वैल्यूज पुट कर देते हैं, एम हमारा आया था कर्ल यू बाय कर्ल एक्स और एन हमारा आया है कर्ल यू बाय कर्ल वाई प्लस एफ ऑफ वाई डी वाई साथ में। तो अब देखिए इसको डी वाई को इन दोनों से मल्टीप्लाई करके बाहर अलग अलग लिख देते हैं ब्रैकेट खोलकर, कर्ल यू बाय कर्ल वाई डी वाई प्लस एफ ऑफ वाई डी वाई। सो ये जो है ये हमारे पास किसकी वैल्यू आ गई, डी यू की, ये हमने अभी डी यू निकाला था, यू का डेरिवेटिव जो होगा पार्शियल डेरिवेटिव जब करेंगे तो यही आएगा आपके पास विद रिस्पेक्ट टू एक्स एंड विद रिस्पेक्ट टू वाई, तो दिस इज़ द वैल्यू ऑफ डी यू प्लस एफ ऑफ वाई डी वाई ये एज इट इज़। अब आप इसको ऐसे भी लिख सकते हैं यू प्लस इंटीग्रेशन ऑफ एफ ऑफ वाई डी वाई, बिकॉज डी हमने यहाँ बाहर ले लिया है क्योंकि जब आप इसको मल्टीप्लाई डी इसके साथ दोगे तो डी यू आएगा, जब डी इसको दोगे तो इंटीग्रेशन और डेरिवेटिव डिफरेंशियल कॉफिशियंट दोनों कैंसिल हो जाएंगे, सिर्फ एफ ऑफ वाई डी वाई ही बचेगा हमारे पास। सो इसको हम इस फॉर्म में लिख सकते हैं, डैट मीन्स एम डी एक्स प्लस एन डी वाई। अब देखिए दिस इज़ ए फंक्शन, ये एक फंक्शन है हमारे पास एक्स एंड वाई का, और इसका अगर हमने डेरिवेटिव किया तो हमारे पास आ गया एम डी एक्स प्लस एन डी वाई, ठीक है, डैट मीन्स हमारी कंडीशन सेटिस्फाई हो गई कि एम डी एक्स प्लस एन डी वाई इज इक्वल टू ज़ीरो, दिस इक्वेशन इज एग्जैक्ट इफ़ दिस इज़ द डायरेक्ट डेरिवेटिव ऑफ सम फंक्शन यू
x and y. अब यहाँ पर u की जगह हमारे पास ये पूरा एक फंक्शन है x एंड y का, तो इसका डायरेक्टली डेरिवेटिव करने पर हमारे पास यही वैल्यू आती है. डैट मीन्स दिस इक्वेशन इज एग्जैक्ट डिफरेंशियल इक्वेशन. तो ये डिफरेंशियल इक्वेशन की कंडीशन जो है ये आपको याद रखनी है, क्योंकि न्यूमेरिकल्स भी होंगे इस पर बेस्ड जो हम नेक्स्ट लेक्चर में करेंगे. एग्जैक्ट डिफरेंशियल इक्वेशन के सॉल्यूशंस फाइंड आउट करने के लिए ये नेसेसरी एंड सफिशिएंट कंडीशन याद रखना बहुत ज़रूरी है कि कोई भी इक्वेशन, एग्जैक्ट डिफरेंशियल इक्वेशन MdX plus NdY is equal to zero, इस टाइप की कोई भी इक्वेशन एग्जैक्ट कब बनती है, जब कर्ल M by कर्ल Y is equal to कर्ल N by कर्ल X हो तब. तो ये नेसेसरी एंड सफिशिएंट कंडीशन है. डेट मीन्स अगर ये कंडीशन सेटिस्फाई होगी तो आपकी ये इक्वेशन एग्जैक्ट बनेगी, और अगर ये एग्जैक्ट गिवन है तो ये कंडीशन जरूर सेटिस्फाई होगी. सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में सॉल्यूशन ऑफ एग्जैक्ट डिफरेंशियल इक्वेशन के साथ. अगर इस टॉपिक में अगर आपको कोई प्रॉब्लम कुछ समझ में नहीं आया है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं. सो प्लीज़ मेरी वीडियोस अगर आपके लिए हेल्पफुल हैं तो प्लीज़ लाइक माय वीडियो, शेयर माय वीडियोस एंड सब्सक्राइब माय चैनल. थैंक यू वेरी मच.